चल इसे खाना शुरू करें। ठीक है, करते हैं। ओए तो कैसे खा रहा है? इसको तोड़ के लगा के खाना है इसके साथ। अच्छा, एक बार बताइए कैसे खाना है। रुक अभी बताती हूँ। पहले इसको ऐसे तोड़ना है, आलू लगाना है, फिर सांभर लगाना है और फिर खाना है। बहुत टेस्टी है। टेस्टी। तू सारा डोसा खा गया? बहुत भूख लग रही थी ना। हाँ, मेरे लिए तो एक पापड़ भी नहीं छोड़ा। चलो मैं एक डोसा और खाने जा रहा हूँ। बाय।